साहब जहाज में, ट्रेन में और 22 व्हीलर में और रोल रॉयस में कितना इंजन ऑयल डलता है? यार अगर हम ट्रेन की बात करें तो उसके अंदर 180 से 250 लीटर इंजन ऑयल डलता है, क्योंकि इसका टर्बो डीजल इंजन ऑयल होता है और आरपीएम स्लो और हैवी लोड होता है। अगर प्राइवेट जेट की बात की जाए तो उसके अंदर एक इंजन के अंदर 15 से 25 लीटर इंजन ऑयल डलता है, तो 2 इंजन की वजह से उसके अंदर टोटल 50 लीटर इंजन ऑयल डलता है। तो आरपीएम इसका बहुत ज्यादा हाई होता है, एक्सट्रीम हीट होती है, तो फिर इसके अंदर इंजन ऑयल कम डलता है। अगर हम बात करें 22 व्हीलर डाले की, तो उसके अंदर तकरीबन आई थिंक 24 लीटर इंजन ऑयल डलता है। और एलसी 300 की बात करें तो उसमें तो 7 से 8 लीटर इंजन ऑयल डलता है। और दूसरी तरफ आई थिंक रोल्स रॉयस थी, तो रोल्स रॉयस में 8 से 9 लीटर इंजन ऑयल डलता है। थैंक यू वेरी मच।